अपने पास है दो MT-15 दोनों में फुल सिस्टम एकरा पॉइंट का एग्जॉस्ट लग रखा है। ये अपना नॉर्मल वाला मेट है, ये कार्बन फाइबर फिनिश में जो आता है। दोनों का मैं आपको साउंड चेक करवाता हूँ। इसका तो ऐसा है, उसके बाद इसका एक बार हम लोग चेक करते हैं। ये बहुत ज़्यादा पटाखे मारता है भाई। कमेंट्स में बताना किसका साउंड बेटर है।